अवधूत चिंतन श्री गुरुदेव दत्त। श्री स्वामी समर्थ महाराज की जय। स्वामी भक्त हो, नमस्कार। स्वामी स्वरूप परमपूज्य सद्गुरू श्री लाटकर काकांच्या संचार अवस्थेत प्रस्तुत श्री स्वामी चरित्र तत्व रहस्य हे वैशिष्ट्यपूर्ण आहे। आपल्याला प्रत्यक्ष स्वामी समर्थांच्या मुखातूनच हे ऐकायला मिळत आहे, हे आपले अहोभाग्यच आहे। श्रद्धावान स्वामी भक्तांनी याचा अवश्य लाभ घ्यावा। धन्यवाद। श्री स्वामी समर्थ। जय जय स्वामी समर्थ। प्रस्तुत प्रति गुरुवार स्वामी चरित्र पर प्रबोधनात्मक तथा तत्व रहस्यात्मक कथन चल रहा है, जिसमें गत गुरुवार हम अमरेश्वर स्थान पर थे। जहां हमने 12 वर्ष तक अनुष्ठान किया था। सप्त नदी का संगम जिस स्थान पर है, उस स्थान पर हमने गत गुरुवार स्वामी चरित्र पर कथा कथन प्रबोधन तत्व रहस्य कहा था। उस प्रबोधन का सूत्र लेते हुए हम आज आगे चिंतन करेंगे। मानसरोवर पर चातुर्मास परिपूर्ण करते हुए समग्र देव देवताएं, देवगुरु बृहस्पति तथा अन्य गंधर्व, राक्षसगण, सूर असुरगण, मानव, दानव, इन समग्र भिन्न भिन्न योनि के दिव्य जीव को स्वामी प्रबोधन करते थे तथा प्रतिदिन कैलाश को त्रिवार परिक्रमा लगाते नित्य अनुष्ठान अनुसंधान का था। शिव शंभो का निरंतर अविरत अखंडता से आत्मनिवेदनात्मक अनुसंधान प्रस्तापित हुआ था, जिसमें शिव शंभो के साथ स्वामी अपने चिंतन का आदान प्रदान करते हुए अनुसंधान प्रस्तावित करते थे। शिव पुराण कैलाश संहिता में जो स्कंद तथा वामदेव का संवाद शिव तत्व के बारे में हुआ था, उसी सूत्र को लेते हुए शिव तत्व के बारे में देवगुरु बृहस्पति को विस्तार से कथन स्वामी ने किया था, जिसमें निष्कर्षप्रद शिव तत्व ही गुरु तत्व है, शिव तत्व ही स्वामी तत्व है, स्वामी प्रत्यक्ष शिव स्वरूप है।
इस तत्व रहस्य का विस्तार से कथन स्वामी ने बृहस्पति के सम्मुख किया था। प्रयोजन देवगुरु देवलोक में समग्र देव जो अखंडता से भोग प्राप्त करने के प्रयोजन से अनंत काल से स्वर्ग में स्थित है, उन्हें सुयोग्य पथ पर ले जाने का दायित्व देवगुरु बृहस्पति पर था। किंतु जब तक शिव तत्व के बारे में समग्र ज्ञान प्राप्त नहीं होता, तब तक गुरु तत्व के बारे में समग्र ज्ञान प्राप्त होना असंभव है। इसी प्रयोजन से स्वामी ने शिव तत्व के बारे में बृहस्पति को विस्तार से कथन किया है, जिसका ब्यौरा गत 2-3 प्रबोधन में आ चुका है। तत्पश्चात शिव शंभो तथा स्वामी के भीतर कैलाश शिखर तथा मानसरोवर के भीतर जो अनुसंधान प्रस्तावित हुआ था, जो आदान प्रदान हो रहा था, उस आत्मसंवाद का रहस्य गत प्रबोधन के अंत में हमने कहा था। शिव शंभो की विशेषता साम्य दृष्टि, समग्र दृष्टि, न्याय दृष्टि। प्रत्येक जीव परब्रह्म परमेश्वर स्वरूप है, ये धारणा ज्ञानी पुरुष को प्राप्त होना अनिवार्य है। प्रत्येक जीव भले ही भिन्न भिन्न प्रकृति धारण करता है, भिन्न भिन्न स्वभाव के अनुसार भिन्न भिन्न आचरण होता है, किंतु उसके अधिष्ठान में केवल एकमेव अद्वितीय तत्व परब्रह्म परमेश्वर का ही होता है। इसके कारण समग्र जीवों के साथ समसमान साम्य न्यायी बुद्धि से आचरण होना अनिवार्य है। इस सिद्धांत को शिव शंभो स्वामी के साथ चिंतन कर रहे थे, कथन कर रहे थे। स्वामी स्वयं परब्रह्म परमेश्वर की परिपूर्ण अभिव्यक्ति अविष्कृति थी। इसके कारण शिव तथा स्वामी एक ही तत्व थे, किंतु एको हम बहुश्याम स्वभाव के अनुसार स्वामी तथा शिव स्वयं के भीतर आत्म संवाद कर रहे थे। जैसे मनुष्य स्वयं के साथ स्वयं संवाद करता है, स्वयं के साथ स्वयं चिंतन करता है, इसी प्रकार से स्वामी तथा शिव शंभो के भीतर चिंतन मनन आत्मसंवाद चल रहा था, जिसका निष्कर्ष प्रत्येक जीव
जीव के अधिष्ठान पर ब्रह्म परमेश्वर है। तत्पश्चात जीव जब शिव तत्व को प्राप्त करने के प्रयोजन से गंभीरता से तपस्या करता है, श्रेष्ठ अनुष्ठान करता है, शिव को बड़ी गंभीरता से स्मरण करता है, स्वयं के भीतर का अहंकार तत्व नष्ट करते हुए मन बुद्धि चित्त अहंकार दशेन्द्रिय पंच विषय पंच प्राण सवच्चय ऐषणा तथा पंचभूतात्मक अन्नमय कोश शिव शंभु को प्रस्तुत करता है। भले किसी भी प्रति की प्रकृति को धारण करे, भले वो जीव प्रकृति से असुर हो या सुर हो, देवगण हो या दानव हो, मनुष्य हो अथवा अन्य चौदह गुणों का कोई जीव हो, प्रकृति का स्तर दुय्यम है, किंतु यद्यपि स्वयं के साथ जो संसार समुचित हुआ है विशेष शिव शंभु के सम्मुख समर्पित भाव से जो जीव तपस्या करता है, उसे शिव शंभु बड़ी न्याय बुद्धि से समसमान साम्य दृष्टि से प्रसन्न हो जाते हैं, अनुग्रह करते हैं, वरदान प्रदान करते हैं। जैसे अनंत वर्षों से शिव शंभु की आचरण प्रणाली हुई है और इस प्रणाली के बारे में विस्तार से शिव शंभु स्वामी के साथ चिंतन तथा आदान प्रदान करते हैं तत्वरहस्य का, जिससे स्वामी स्वयं परब्रह्म परमेश्वर स्वरूप होने के कारण, प्रत्यक्ष सच्चिदानंद घन स्वरूप होने के कारण, प्रत्यक्ष भीतर तथा बाहर एक ही चैतन्य रूप होने के कारण, जिसकी प्रकृति ही प्रत्यक्ष चैतन्य है, जिनका आविष्कार प्रत्यक्ष सतत्व है तथा जिनके आविष्कार का परिणाम प्रत्यक्ष संपूर्ण आनंद है, जिनके दृष्टिक्षेप से समग्र ब्रह्मांड पवित्र हो जाता है, ऐसे गुरुतत्व से ओतप्रोत स्वामी आत्मनिवेदन के माध्यम से शिव शंभु के साथ जो वार्तालाप कर रहे थे, उस वार्तालाप में जीव शिव है, जीव परब्रह्म परमेश्वर के अधिष्ठान पर है। जीव यद्यपि तपस्या करते हुए स्वयं के अहंकार को नष्ट
उसका कुल, उसका जन्म, उसकी परंपरा, उसकी प्रकृति, वो सुर है या असुर है, दानव है या मानव है अथवा देव है, ये बाह्य स्थिति का अध्ययन करने की कोई अनिवार्यता नहीं है। कारण तपस्या से समग्र तीनों देह पवित्र हो जाते हैं। तत्पश्चात केवल परब्रह्म परमेश्वर ही एकमात्र तत्व रहता है। इसके कारण ऐसे तपस्वी, ऐसे भक्त को संपूर्ण आशीर्वचन देना ही गुरु तत्व के लिए दायित्व बनता है। जान जाओ, इस तत्व को स्वीकृत करते हुए स्वामी स्वयं विष्णु है। जान जाओ, विश्व पुराण का यद्यपि अध्ययन करेंगे तो जिसमें समग्र सज्जन साधुजन धर्म की संस्थापना जिस स्थान पर होती है, भूलोक में जहां असुरों का अन्याय होता है, ऐसे स्थान पर चतुर्भुज विष्णु स्वयं का भिन्न भिन्न आविष्कार प्रस्तावित करते हुए साधु सज्जनों का रक्षण करते थे। असुर भले ही यज्ञ याग करे, असुर भले ही तपस्या करे, किंतु जिसके भीतर केवल एक अभिलाषा होती है, त्रिलोक में स्वयं की सत्ता प्रस्तावित करने की, जिस अभिलाषा का अध्ययन चतुर्भुज विष्णु ही करता है, भले ही समग्र शरण भाव से शिव शंभो को असुर तपस्या से प्राप्त कराता है, किंतु चतुर्भुज विष्णु बड़ा सतर्क, बड़ा चिंतनशील, केवल बाह्य कार्य से वर प्रदान प्राप्त करना अनुचित है। इस प्रणाली को स्वीकृत करते हुए अनंत काल से चतुर्भुज विष्णु ने अनंत अवतार धारण किए तथा समय समय पर धर्म संस्थापना का कार्य प्रस्तावित किया था, किंतु शिव शंभो कैलाश पर बैठे। जिन्हें धर्म तथा सुर तथा देव तथा दानव इसके बारे में चिंतन करने की कोई अनिवार्यता नहीं लगती। जो जैसा है, जिस प्रकार से तपस्या करते हैं, इस प्रकार से उसका फल उसे देना शिव शंभो अनिवार्य समझते हैं। इन दो विचार प्रणाली के बारे में स्वामी तथा शिव शंभो के भीतर विचारों का आदान प्रदान सिद्ध हो रहा था। स्वामी प्रत्यक्ष विष्णु
तप्रोत विष्णु तत्व है, जान जाओ। जिनका प्रमुख दायित्व है भक्तों का पालन, रक्षण तथा सुपंथ पर ले जाना। ऐसे विष्णुदत्त स्वामी का आत्मचिंतन, आत्मनिवेदन शिव तत्व के साथ चल रहा था, जिसमें जीव ही परब्रह्म परमेश्वर की अभिव्यक्ति है। उत्पत्ति, स्थिति तथा लय ब्रह्मांड का अविरत कार्य है, किंतु सद्गुरु इस कार्य में प्रस्तावना करते हैं, ज्ञान की प्रस्तावना करते हैं, भक्ति तत्व की प्रस्तावना करते हैं, अपने समग्र भक्तों को सुपंथ पर ले जाने की प्रस्तावना करते हैं, धर्म संस्थापना की प्रस्तावना करते हैं, नित्यानुष्ठान नित्य कर्म की तथा प्रत्येक शिष्य, प्रत्येक भक्त अर्जवता से, सरल भाव से तपस्या करनी अनिवार्य है। प्रयोजन शुद्ध होना अनिवार्य है। प्रयोजन लोक कल्याण का होना अनिवार्य है। यद्यपि कोई मनुष्य अथवा दानव स्वयं के निजी स्वार्थ, स्वयं की निजी शक्ति प्राप्त करने के प्रयोजन से शिव को प्रसन्न कराता है, वरदान प्राप्त करता है, तत्पश्चात साधु सज्जनों के धर्म कार्य में अटकाव लाता है। ऐसे तपस्वी को भली भांति पहचानते हैं विष्णुदत्त, जान जाओ। ऋषि के कारण निष्कर्षप्रद सिद्धांत प्रस्तावित हुआ, जो हमारे भक्तों के लिए बड़ा ही महत्वपूर्ण है। स्वामी कहने लगे, जन्म होता है पूर्व कर्म के अनुसार, जैसा पूर्व कर्म, जैसी ऐषणा, जैसा कारण देश, उस पूर्व कर्म के ऐषणा के समुच्चय के अनुसार जन्म होता है। किंतु यद्यपि जन्म के पश्चात कठोर तपस्या से, शुद्ध भाव से, भगवत शरण भाव से, सद्गुरु के सम्मुख शरण भाव से, यद्यपि कोई जीव अपने शुद्ध प्रयोजन सम्मुख रखते हुए लोक कल्याण के लिए, ब्रह्मांड के समग्र कल्याण के लिए, यद्यपि कोई जीव तपस्या करेगा, भले ही दैत्य होने दो, दानव, असुर होने दो, मानव होने दो, किंतु यद्यपि शुद्ध भाव, शुद्ध भक्ति होगी, उससे अवश्य वरदान प्राप्त होगा। जैसे स्वयं चतुर्भुज विष्णु ने नरसिंह अवतार पर दैत्य कुल उत्पन्न प्रहलाद को आशीर्वचन दिया था, वरदान प्रदान किया था। जैसे चतुर्भुज
समान साम्य दृष्टि होती है। यद्यपि भले ही जन्म किसी कुल में हो, किंतु देखा जाता है, भाव को देखा जाता है, उसके प्रयोजन को देखा जाता है, उसकी तपस्या को देखा जाता है। संपूर्ण समर्पण भाव को जो निरीच्छ होगा, जो अपनी समग्र ऐषणाएं स्वामी के चरणों पर डालेगा, वो जीव अवश्य शिव स्वरूप होगा। भीतर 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 जो परब्रह्म परमेश्वर का अधिष्ठान सच्चिदानंद घन स्वरूप है, वो जैसे कि वैसा ही बाहर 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 के स्थूल सूक्ष्म कारण देश में अभिव्यक्त होगा, तो उसे साम्य दृष्टि से न्याय मिलेगा। इस सिद्धांत को शिव शंभो तथा स्वामी ने स्वीकृत करते हुए चातुर्मास परिपूर्ण होता है। तत्पश्चात स्वामी अपनी आगे की यात्रा आरंभ करते हैं। इसके बारे में हम आने वाले प्रबोधन में विस्तार से कथन करेंगे। अभी हम स्थित होते हैं। स्थित होने के